आपको पता है मैं ना एक सिंपल सी लड़की हूँ, ना किसी से कम न जमाने से बेहतर। हंसना हंसाना जानती हूँ, छोटी छोटी बातों पर रोना जानती हूँ। वैसे तो चुप सी रहती हूँ, पर कोई अपना सा लगे तो उससे बहुत बोलती हूँ। दुनियादारी के मामले में थोड़ी कच्ची हूँ, पर हरकतों में मैं आज भी बच्ची हूँ। कोई प्यार से दो बातें कर ले तो उसके बहकावे में आ जाती हूँ। शायद इसलिए मैं अक्सर धोखा खा जाती हूँ।